तुम इससे रोज बातें करोगे तो तुम्हारी बातें समझने लग जाएंगे। चलो शुक्र है, रुक जाओ, पहले ये खाए, रुक जाओ, ले ये खाएगा बेचारा। देखो नहीं खिलाने दे रहे इसको, खिलाने दो इसको, वरना और भी कम होता गद्दर तो ऐसे हिलाता जाऊंगा। नहीं हिलाना, बेचारे डरते हैं ना। बेचारे तो नहीं खाने देंगे। वो समझ रहे किसको जलजला आ गया। जलजला क्या? लड़ाई मत करो, तूफान आ गया इसके अंदर। तूफान आ गया तो मैं तो लड़ाई आप ही कर ले हो। और